दोस्तों एक कहावत है, दमा दम के साथ जाता है। और कभी-कभी जब दमे का वेग बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, खाँस-खाँस कर आदमी परेशान हो जाता है, बलगम निकलता नहीं, साँस बहुत फूलता है, साँस में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। मैं एक छोटा-सा ऐसा आपको सस्ता-सा प्रयोग बता रहा हूँ। इसको एक बार के करने से ही लाभ मिलने लगता है। दमे का वेग है धीरे-धीरे कम होने लगता है। आँखे के फूल, लौंग और काला नमक इन तीनों को ले लें, घोट लें, छोटी-छोटी गोली बना लें। 1 से 2 गोली दिन में 2-3 बार इसको चूस लें। जब भी दमे का वेग उभर रहा हो, 1 गोली मुँह में डालेंगे तो दम का वेग शांत होने लगेगा। हमको धीरे-धीरे इस बीमारी में बहुत लाभ मिलने लगता है। धन्यवाद।